क्या आप जानते हैं एसी हवा को ठंडा कैसे करता है? एसी में एक कंप्रेसर, कंडेंसर और इवेपोरेटर कॉइल होता है। कंप्रेसर गैस को प्रेशराइज करता है जिससे वो गर्म हो जाती है। फिर कंडेंसर में ये गैस ठंडी होकर लिक्विड बनती है। इवेपोरेटर कॉइल में ये लिक्विड दोबारा गैस बनता है और गर्मी सोख लेता है। बस यही ठंडी हवा फैन के जरिए आपके कमरे में आती है। यानी एसी हवा नहीं, आपकी गर्मी को बाहर निकालता है।